जय गौ माता। मेरे प्यारे भारत देशवासियों, आप सभी को आपके अपने लाडले भाई रेपल सूर्या की राम राम। देखो भाइयों, मसला बहुत ही गंभीर है और मसला ये है कि काफ़ी समय से गौ माता बहुत ही दर्द और पीड़ा से गुजर रही है। यहाँ तक कि अभी तक हज़ारों लाखों गौ माताओं की जान लंपी नामक बीमारी से जा चुकी है और लाखों की संख्या में गौ माता इस बीमारी से पीड़ित है। मैं हाथ जोड़कर विनम्र विनती हमारे देश के मुख्य माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और सभी प्रदेशों की सरकारों से करता हूँ कि आपस में मिलकर गौ माता को इस बीमारी से बचाएं। और साथ ही साथ मैं सारे भाईचारे और आम जनता से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप भी आपस में मिलकर गौ माता को बचाने का काम करें। जय हिंद, जय गौ माता। ये आवाज़ आपके अपने लाडले भाई रेबल सूर्या की है। धन्यवाद।